यह नाना अपने घर का सारा दूध पी जाते हैं, लेकिन नाना का फिर भी मन नहीं भरता है। तो नाना गुस्से में तोते को कहते हैं कि बाहर जाकर और दूध लेकर आ। बेचारा तोता जंगल में जाकर एक फल वाला पेड़ लगाता है और रोज उस पेड़ को पानी देता है। धीरे धीरे वह पेड़ बड़ा हो जाता है और उसमें ढेर सारे फल लग जाते हैं। तोता उन फलों को तोड़कर बाजार में बेचने निकलता है ताकि नाना के लिए दूध ला सके। लेकिन तभी अचानक से बारिश और तूफान आ जाता है। तेज हवा में पेड़ के सारे फल गिरकर बह जाते हैं और बिजली गिरने से पेड़ पूरी तरह जलकर राख हो। जब तोता वापस लौटता है तो पेड़ को देखकर बहुत रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।